हाय फ्रेंड, आइए आज वॉशिंग मशीन देखते और समझते हैं। एक फुली ऑटोमेटेड वॉशिंग मशीन है और इसका फंक्शन को समझते हैं। जो डिफरेंट इसमें बटन दिए गए हैं जिससे आपको काम करना है उसको देखेंगे। और ये देखिए, ये सैमसंग का वॉशिंग मशीन है और ये कितने लीटर का है जी? ये देखिए 6.5 kg प्लस 1 kg एडिशनल है, क्योंकि ऊपर में आप ये जो ढक्कन देख रहे हैं इसमें इसको खोलिए। ये देखिए, इसमें आप कुछ कपड़े आप इसको संभालना चाहते हैं या गंदी है उसको साफ करना चाहते हैं तो आप इससे कर सकते हैं। यहाँ पे एक आउटलेट होगा, ये देखिए एक आउटलेट है यहाँ पे। इसको दबाने पे इसको ऑन कीजिए, वॉशिंग मशीन को ऑन कीजिए। देखिए स्विच ऑन बटन है, ये बटन का आपका यहाँ पे ये स्टार्ट बटन है, जैसे पावर ऑन बटन है उसे आप ऑन करते हैं। और उसके बाद आप मैं बता रहा था दरअसल आपको इसके बारे में कि जो इसमें है आप कुछ कपड़े को जैसे कॉलर वगैरह है या स्लीव्स है उसको आप साफ करने के लिए आप यहाँ से कर सकते हैं। यहाँ एक बटन होता है एक छोटा सा, उसका ऐसे दबाएंगे, यहाँ देखिए पानी इसमें आ जाएगा, वाटर आएगा तो यहाँ पे आप कुछ कपड़े वगैरह को खगाल सकते हैं या कुछ एक्स्ट्रा कपड़े इसमें डाल सकते हैं। इसके लिए दिया गया है फंक्शन है, यहाँ पे इसको आप बंद कर सकते हैं। दूसरा चीज आप देखिए ध्यान से, कैसे लॉक हो गया। इसको जब उठाएंगे तो पानी ऐसे अंदर गिर जाता है। ये देखिए इसमें सर्फ डालते हैं और इसमें देखिए जब सर्फ आप डालते हैं सॉलिड वाले भी वाटर जैसा आता है तो ये मूव करके उसको लिक्विड बना देता है। पानी गिरता है डायरेक्ट इसी में और इसको लिक्विड में कन्वर्ट कर देता है। अभी तो इसमें कपड़ा रखा हुआ है, इसमें आप देखेंगे इसमें बीच में बहुत सारे होते हैं। एक आप देखते होंगे ये निकला हुआ रहता होगा पोल जैसा, इसमें नहीं हुआ, वो अच्छा है। उसमें कपड़े फंस जाते हैं, कपड़े नहीं फंसते ऐसे। इसमें से ऐसे इसको खींच के इसमें सर्फ डाल दिया जाता है और इसमें लॉक कर दिया जाता है। लॉक करके आप इसको बंद कर देंगे और बंद करने के बाद आगे बताइए क्या क्या है जी। इसका वाटर मोड कैसे है? अच्छा, ज्यादा गंदे कपड़े हैं उसको सोख करके करेगा। जींस का अलग बटन है, ये ब्लैंकेट के लिए है। डेलिकेट्स जो बहुत ज्यादा मुलायम है, सिल्की कपड़ा उसके लिए आप करेंगे। अच्छा, साड़ी वगैरह उसके करना है। ये दोनों जो बड़े बटन है क्या है? स्टार्ट और पॉज। अच्छा, स्टार्ट और पॉज। ये पावर का बटन है और ये स्टार्ट और पॉज बटन। वाटर लेवल क्या बता रहा है? इसे क्या है? कपड़ा उसी हिसाब से ये वाटर लेवल। अच्छा, जितना कपड़ा रहेगा उतना पानी वहां से खुद लेगा। अच्छा, उसके बाद वाटर लेवल के बाद आपने स्टार्ट कर दिया। इसमें कपड़ा ऑलरेडी था, ये स्टार्ट हो गया। 41 मिनट क्या दिखा रहा है? अच्छा, 41 मिनट होगा। और ये तीन जो ब्लिंक कर रहे हैं क्या कह रहे हैं? वॉश, रिंस, पावर स्पिन। अच्छा, वॉश, रिंस है, पावर स्पिन है। ओके, और ये जो है वॉश, ये तीनों बटन है। ये क्या दिखा रहे हैं? ये बटन कौन सा क्या दिखा रहे हैं? ये ड्रेन वाटर। अच्छा, वाटर टैंकर करना एक्स्ट्रा बटन जब ऑटोमेटिक नहीं काम करता। चलिए, थैंक यू। इसका हाइट भी ज़्यादा नहीं है, देखिए बहुत मुश्किल से आप देखेंगे इतना हाइट है, बहुत छोटा है, बहुत कॉम्पैक्ट है और बहुत बेहतरीन है। अच्छा सफाई करता है, भी अच्छा होता है। ठीक है दोस्तों, तो ये कोई ब्रांड प्रमोशन के लिए नहीं था, बस ये वॉशिंग मशीन का एक डेमो था। इससे जो नया दोस्तों जो नया परचेज कर रहे हैं उनको थोड़ा
और किचन के अलावा और समझिए कुछ आपको और चीजें मिल रहा है जो कि बाथरूम सब मिल सकते हैं।